औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए और जानिए टीवी के नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, कुछ हादसात या वाक़यात ऐसे रूनुमा होते हैं जिनसे तारीख़ रकम हो जाती है, और बाज़ औक़ात ये हादसात या वाक़यात हुक्मरानों को और इजादात के माहिरीन को बहुत कुछ सोचने पर मजबूर कर देते हैं, और वो अपनी इजादात में खातिर खा तब्दीलियाँ करने पर उकसाए जाते हैं, और ये तब्दीलियाँ बाद में लोगों के लिए बहुत आसानी का बायस भी बनती हैं। नाजरीन, ऐसा ही वाक़या एक मुत्तहदा हिंदुस्तान के वक़्त 1909 में पेश आया, जिसने अंग्रेज़ सरकार और रेल इंतज़ामिया को रेल में जिद्दत करने पर मजबूर किया। तो नाजरीन, वाक़या कुछ यूँ है कि हिंदुस्तान के एक शख्स जो कि रेल में सफ़र कर रहे थे, रास्ते में किसी स्टेशन पर रेलगाड़ी रुकती है तो रफ़ाए हाजत के लिए ट्रेन से उतरते हैं, लेकिन दोबारा ट्रेन पर सवार नहीं हो पाते और ट्रेन चल पड़ती है। इस सिलसिले में उन्होंने रेल इंतज़ामिया को एक दिलचस्प शिकायती मरासला लिखा। ये ख़त 1909 को साहबगंज डिवीज़नल ऑफिस मगरबी बंगाल के नाम लिखा गया, जो कि ये था: जनाब डिवीज़नल रेलवे ऑफिसर, मैं रेल पर सफ़र कर रहा था। बसियार खुराकी की वजह से मेरा पेट सूज गया और शदीद दर्द उठने लगा। ट्रेन अहमदपुर स्टेशन पर रुकी तो मैं हाजत के लिए उतर गया। अभी हाजत रवाई जारी थी कि कमबख्त गार्ड ने सीढ़ी बजा दी। सीटी सुनकर मैं सटपटा गया और इस सालम में दौड़ लगाई कि एक हाथ में लोटा था और मेरे दूसरे हाथ से मैंने लंगोट पकड़ा हुआ था। रेल को पकड़ने की तगदो में धड़ाम से ज़मीन पर जा गिरा। रेलवे स्टेशन पर मौजूद क्या ख़वातीन और क्या हज़रात, सब ने मुझे पराहना देखा। यूँ देखते देखते मेरे हाथ से इज़्ज़त भी गई और रेल भी। मोहतरम, मेरे इस हमा जहत नुकसान का ज़िम्मेदार वो कमबख्त गार्ड है जिसने बेवक़्त सीढ़ी बजाई। क्या मुसाफिरों का इस हालत में इंतज़ार नहीं किया जा सकता था? मेरी दरख्वास्त है कि इस गार्ड पर तगड़ा जुर्माना आयद किया जाए, अगर नहीं तो फिर मैं अखबारात को इस वाक़े से मुतल्लक तगड़ी खबरें देने वाला हूँ। नाजरीन, ओखेल चंद्रासीन की तरफ से लिखा गया ये ख़त वो तारीख़ी ख़त था जिसके नतीजे में रेल इंतज़ामिया और अंग्रेज़ सरकार को पहली दफ़ा रेल के अंदर वाशरूम की सहूलत शुरू करने का हुक्मनामा जारी करना पड़ा। नाजरीन, ये ख़त दिल्ली में रेलवे के अजायब घर में आज भी मौजूद है। और नाजरीन, आखिर में मेरी गुजारिश है कि अगर आपने मेरा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करें, ताकि आने वाली अच्छी वीडियोस भी आपको मिल सकें। अल्लाह ताला आपका हामी व नासिर हो।